दोस्तों आज हम जानेंगे ब्लूजरेक्स एलएस सिरप के बारे में। दोस्तों ये सिरप का इस्तेमाल बलगम वाली खांसी के इलाज में किया जाता है। यह नाक, सांसनली और फेफड़े में बलगम को पतला करते हैं जिससे कफ आसानी से बाहर निकल सके और हमें सांस लेने में आसानी होती है। यह नाक बहने, चीखने, खुजली और आंखों से पानी निकलने की समस्या से भी राहत दिलाता है। दोस्तों हेल्थ रिलेटेड इंपॉर्टेंट वीडियो देखने के लिए मेडिसिन हेल्थ इन्फॉर्मेशन को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को ऑन करो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।